that I'm starting is Out of Business, written by R.K. Narayan. R.K. Narayan, having full name Rasipurnam Krishnaswamy Narayan, or in short form we called him as R.K. Narayan. So the story that we are going to take is Out of Business and is written by R.K. Narayan. Rasipurnam Krishnaswamy Narayan, who was born in 1906 and died in 2001. And he can be called as modern Indian writer. He can be called as modern Indian writer because the times he composed writing was actually modern period in where it was modern period in India. So he can be called as modern Indian writer. And this modern Indian writer is known for many things. His contribution, in other words, is eminent in India. And he can be hence called as great first writer, because his contribution is eminent in India. Now, just like he was born in Madras, which in current times is called as Chennai. And his first novel, because he was better, you have to call him as a novelist. He composed many novels, no doubt that he composed short stories also, but he is very famous because of his novels. So you can put him in the category of novelists. It is better to call him as a novelist than a short story writer. And his famous novels are on the screen of your text. Just like first novel is Swami and Friends was published in 1935. So it is written on your text that Swami and Friends was published in 1935. So after that he published a lot of novels jinka naam aapko screen pe already hai. Screen pe already un books ka naam hai. Just like, as he was a village teacher, he was a typical village teacher, and consequently he composed novel also related to teaching. And the novel is titled as The English Teacher, which was published in 1945. So same is the case of other novels also, just like The Vendor of Sweets. Then it is The Vendor of Sweets. Then after that is his one of the famous novel is Waiting for the Mahatma, that was published in 1955. And after that, The Guide, Raju the Guide, 1958, for which he got Sahitya Academy Award. Then it was the Man Eater of Malgudi. Other novels are also, just like A Tiger for the Malgudi, then A Horse and Two Goats, then Malgudi Days. Yaad rakhiye, jo Malgudi Days hai, ye DD Nation pe, Doordarshan pe bhi aata tha. Ye jo Malgudi Days hai, ye DD Nation pe bhi aata tha. DD Nation pe bhi aata tha in the form of serial. So ye hai iski kuch, iske baad bhi bohut sari novels usne already compose ki hai, just like The Painter of Signs and other kinds of novels. But the thing is this, jo kuch gini chuni famous novels hai, unme Raju the Guide, Waiting for the Mahatma, A Tiger for Malgudi, and Malgudi Days. Aur Malgudi Days jo hai, wo iski sabse famous writing hai. Aur yaad rakhiye, is writing mein, Malgudi Days jo hai, is writing mein, aap dekhoge, ki that he created a place, a fictitious place called as Malgudi. So if any person is going to pose you question that what is Malgudi, as you will see in his writing that most of his writing, it starts from which place? It starts from Malgudi.
एंड व्हाट इज मालगुडी एक्चुअली? मालगुडी इज अ फिक्टिशियस, इट इज अ फिक्शनल प्लेस दैट इज क्रिएटेड बाय आर के नारायण. सो आर के नारायण इज क्रेडिटेड फॉर क्रिएटिंग द प्लेस कॉल्ड एज मालगुडी. एंड यू विल फाइंड आउट दैट मोस्ट ऑफ द novels, almost not most of the novels, all the novels of whom, all the novels of R.K. Narayan, they begin from Malgudi. So Malgudi is an important place in the novels of whom, in the novels and in the stories of R.K. Narayan. और आर के नारायण की जो भी नावल आप देखोगे, जो भी स्टोरी आप देखोगे, वो कहाँ से बिगिन होती है? मालगुडी से बिगिन होती है. और ये मालगुडी एक्चुअली है क्या? व्हाट इज़ दिस मालगुडी? यू नो डैट इफ़ यू आर गोइंग टू टेक दिस प्लेस, विच काइंड ऑफ प्लेस इज़ दिस? अगेन आई एम स्पीकिंग द सेम थिंग दैट मालगुडी इज़ अ फिक्टिशियस टाइप ऑफ प्लेस क्रिएटेड बाय आर के नारायण. ये एक ऐसी लोकेशन है जो फिक्टिशियस है, जो जियोग्राफिकली आप मैप पे नहीं देख सकते हो, लेकिन इस प्लेस की एक क्वालिटी है. वो क्वालिटी क्या है कि दैट इस प्लेस पे आप मानो सब कुछ देख सकते हो. इट इज़ सच अ प्लेस वेयर बिजनेस इज डन, इट इज़ सच अ प्लेस वेयर फार्मिंग इज डन, इट इज़ सच अ प्लेस वेयर एम्प्लॉयमेंट सेक्टर इज ऑल्सो देयर, इट इज़ सच अ प्लेस वेयर देयर इज़ बिजनेस सेक्टर, इट इज़ सच अ लोकेशन वेयर देयर इज आर ऑल द थिंग्स, वेयर देयर आर ऑल द सेक्टर्स. सो इन अदर वर्ड्स, जो मालगुडी प्लेस है, ये एक ऐसी प्लेस है जिसमें सारे सेक्टर्स हैं, और इन सेक्टर्स को और इन्हीं सेक्टर्स में कोई जो कैरेक्टर होता है वो उसमें काम कर रहा होता है. सो दैट इज़ व्हाट आई एम सेइंग दैट आर के नारायण इज़ फेमस फॉर क्रिएटिंग सच फिक्टिशियस प्लेसेस. सो ये बात आपको याद रखी रही कि दैट आर के नारायण इज़ नोन फॉर क्रिएटिंग मालगुडी एज अ प्लेस विच इज़ हब ऑफ ऑल द बिजनेसेस. सो ये बात आपको समझ आई. उसके बाद जो हमारी स्टोरी है, इट इज़ टाइटल इज़ आउट ऑफ बिजनेस, आउट ऑफ बिजनेस, इट इज़ टाइटल इज़ आउट ऑफ बिजनेस, आउट ऑफ बिजनेस. एज टाइटल इट्सेल्फ इंडिकेट्स, जो टाइटल है, टाइटल खुद भी इंडिकेट करता है कि डैट ये जो स्टोरी है इट इज़ रिलेटेड टू बिजनेस. एंड अगेन जो मैंने आपको पहले ही बोला, ये बिजनेस किस लोकेशन में होगा, ये बिजनेस जो है ये कहाँ पे होगा, इट विल बी इन द लोकेशन ऑफ मालगुडी. सो मालगुडी में कोई बंदा जो है वो बिजनेस कर रहा है, दैट पर्सन इज ऑपरेटिंग और डूइंग बिजनेस. बट वट हैपन्स आफ्टर डैट, ही वेंट, डैट पर्सन वेंट आउट ऑफ बिजनेस. आउट ऑफ बिजनेस स्टैंड्स फॉर डैट पर्सन एक्चुअली लॉस हिज बिजनेस. सो डैट इज वाई टाइटल ऑफ द स्टोरी इज आउट ऑफ बिजनेस, बिकॉज द सेंट्रल कैरेक्टर डैट वी हैव हियर लॉस्ट हिज बिजनेस एंड कंसिक्वेंटली ही वेंट आउट ऑफ बिजनेस. सो टाइटल जो इस स्टोरी का है वो इसीलिए आउट ऑफ बिजनेस, वो इसीलिए आउट ऑफ बिजनेस है. होप कि आपको यहाँ तक ठीक तरीके से समझ आया. सो टाइटल के बाद अब हमें यहाँ पे जो कैरेक्टर है, जो हमारे पास सेंट्रल कैरेक्टर है, द सेंट्रल कैरेक्टर दैट वी हैव हियर इज प्रोटोगोनिस्ट, इन अदर वर्ड्स, एंड द नेम ऑफ द प्रोटोगोनिस्ट इज रामा राव. सो रामा राव, सो कीप दिस थिंग इन योर माइंड, हु इज प्रोटोगोनिस्ट इन दिस स्टोरी? द प्रोटोगोनिस्ट इन दिस स्टोरी इज रामा राव. So Rama, I am writing here character. The character that we are going to take into consideration is Rama Rao. R-A-M-A-R-R-A-O. R-A-O. So Rama Rao. One thing is there that Rama Rao is protagonist of the story. Rama Rao is protagonist of the story, or Rama Rao is hero of the story. इस story का जो hero है, his name is Rama Rao. याद रखिए जो आर के नारायण की stories के theme है ना, वो पहले आप ध्यान रखिए, उससे आपको समझ आएगा. Even जो इसके novels के theme है ना, वो आपको दिमाग में रखने हैं, ताकि आपको समझ आए कि that आर के नारायण अपनी stories में, अपनी नॉवेल्स में किन किन थीम्स को प्रोजेक्ट करता है. याद रखिए जो आर के नारायण के थीम्स जो होते हैं, दे आर टिपिकल इंडियन थीम्स. यू विल फाइंड आउट दैट इन हिज
सॉरी, इन हिज शॉर्ट स्टोरीज यू आर गोइंग टू फाइंड आउट टिपिकल इंडियन थीम्स, इंडियन थीम्स। Indian themes. That means he will project such themes which are related to subcontinent or which are related to India. Look, he will show you that how common people are struggling, how common people are suffering, how common people are feeling, how common people are feeling and having strong sentiments, and how common people are they are loving and they are caring each other. So this is theme ko common man ko isne apni novels mein aur apni stories mein bahut zyada highlight kiya hai. Aur ye jo common man hota hai na iski stories mein, it is typical Indian character. Common man is typical Indian character. Common man is typical Indian character. आप देखोगे ये ऐसा character होता है जो India में ही, that this character lives in India, this character breathes in India, this character is pure Indian and this character has all the characters that are quite Indian. यहाँ पे आपको foreign characters नहीं मिलेंगे, characters that are taken from other part of the cosmos. We have here characters that are typical Indian. Raju, Ramu, just like our, they're here. Rama Rao is a character, Raju is a character, Daisy is a character. So typical Indian characters are in the story of Rama Rao. होप कि आपको यहाँ तक सभी को समझ आया होगा और आवाज़ भी ठीक तरीके से आ रही होगी. ज़रा प्लीज़ गिव मी नोशन, इज़ वॉइस कमिंग क्लियरली और नॉट? इज़ माई वॉइस कमिंग क्लियरली और नॉट? समझ तो फिर आपको आया होगा. चलिए, डैट मीन्स एवरी थिंग इज़ गुड. ओके, थैंक्स. बस थैंक्स. लुक हियर, नाउ अगेन आई एम सेइंग दैट सेंट्रल कैरेक्टर जो इस स्टोरी का है, हुज नेम इज रामा राव, देन रामा राव इज एक्चुअली अ राउंड कैरेक्टर हियर. रामा राव इज अ राउंड कैरेक्टर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ राउंड कैरेक्टर? राउंड कैरेक्टर इज अ कैरेक्टर which changes with the passage of plot. A character that changes and gets modified is called as round character. So Rama Rao in the story is a round character because in a story he changes, usme modification ho jati hai. Aur ye character aapko khali yaad rakhna hai aur ye character aapko pucha ja sakta hai exam mein 5 marks ke question और 6 मार्क्स का, इस साल तो 6 मार्क्स का क्वेश्चन है. तो आपको रेडी रहना है इस करेक्टर के लिए रामा राव, और इसके रिलेटेड आपको 6 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सकता है. तो ये करेक्टर आगे हमें आएगा, आपको स्टोरी में खुद समझ आएगा विच काइंड ऑफ करेक्टर रामा राव इज़. देखिए आप, इसके बाद आप इस स्टोरी में थीम्स कौन कौन से हैं, इस स्टोरी के थीम्स क्या क्या हैं वो आपको याद रखने हैं. इस स्टोरी में थीम्स क्या हैं? इस स्टोरी का जो सबसे पहला वाला थीम है, दैट इज़ वी शुड नॉट यूज़ शॉर्टकट मेथड्स इन अवर लाइफ. वी शुड नॉट यूज़ शॉर्टकट मेथड्स इन अवर लाइफ टू सॉल्व अवर प्रॉब्लम्स. ये बनेगा हमारा थीम नंबर वन. थीम नंबर वन का हमारा क्या बना कि हमें शॉर्टकट मेथड्स अपनी लाइफ में क्या नहीं करने चाहिए, यूज़ नहीं करने चाहिए. जैसे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स जब उनको कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होता है, वो कब, वो एंड के टाइम में, वो एंड टाइम में क्या करते हैं, वो एंड टाइम में वर्कआउट करते हैं. लेकिन जो एंड टाइम में उनका वर्कआउट है वो ज़्यादा काम नहीं आएगा, क्योंकि एंड टाइम में काम करना, वर्कआउट करना, इट स्टैंड्स फॉर दे आर यूजिंग शॉर्टकट मेथड्स. So one theme that you are going to find here is that don't ever use shortcut methods in your life. So second is that crisis ke time mein, kyunki life is not all about good phases. It is not about, you know, that only having all the things properly managed and all the things properly set. Life is the name of problems, life is the name of issues, life is the name of concerns, and life is the name of नेगेटिव थिंग्स आल्सो. तो जब आप लाइफ में डिज़ास्टर्स, प्रॉब्लम्स फेस करते हो, उस टाइम में भी एक इंसान को हिम्मत करनी होती है और अपना कूल मेंटेन करना होता है, सो डैट दैट पर्सन कैन
शेक आउट और ई फेस प्रॉब्लम्स। सो प्रॉब्लम्स से फाइट करनी चाहिए। जब भी आपको लाइफ में क्राइसिस होती है तो क्राइसिस का सामना करना चाहिए। और लाइफ में एक चीज़ याद रखना चाहिए कि डैट देयर इज़ नो सब्स्टिट्यूशन फॉर हार्ड वर्क। हार्ड वर्क करनी ही करनी होती है। कोई इंसान बोलेगा कि डैट मुझे अपने ड्रीम्स ऐसे अटैन हो जाएंगे, आई विल डू दिस थिंग एंड दैट थिंग आउट ऑफ नथिंग, इट इज़ डेड इम्पॉसिबल, डैम इम्पॉसिबल। मैं शॉर्ट स्टोरीज़ में क्यों ज़्यादा टाइम जो है वो मैं बैकग्राउंड लेक्चर में स्पेंड करता हूँ, क्योंकि इसके थीम जो है, कंसर्न जो है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं फाइनल एग्जाम के लिए। सो द इशू डैट वी हैव हियर इज दैट वी शुड नॉट यूज शॉर्टकट मेथड्स इन योर लाइफ। लाइफ इज़ फुल ऑफ प्रॉब्लम्स, लाइफ इज़ फुल ऑफ कंसर्न्स, वी शुड बी रेडी फॉर दोज कंसर्न्स। इट इज़ दैट हमें अपनी लाइफ को एंड नहीं करना चाहिए, डैट इज़ एनहेलेशन ऑफ लाइफ। और ये वाला थीम आपको एज ए स्टूडेंट मुझसे ज़्यादा पता होना चाहिए, दैट देयर इज़ नो सब्स्टिट्यूट फॉर हार्ड वर्क। इन अदर वर्ड्स, जैसे कोड भी है, मॉरल कोड भी है, हार्ड वर्क इज़ द की ऑफ सक्सेस। सो कॉन्सिक्वेंटली हियर इज़ ऑल्सो दिस थीम, सेम थिंग दैट इन ए लाइफ आफ्टर फेसिंग ए लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स यू हैव टू इफेस दोज प्रॉब्लम्स। आपको उन प्रॉब्लम्स को डिफीट करना है। तो डिफीट कैसे कर सकते हैं, ये एक मेथड है कि दैट आप हार्ड वर्क से किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हो। तो हार्ड वर्क आपको लॉन्ग टाइम में काम आएगी, ये शॉर्ट टाइम वाला फंडा लाइफ का नहीं है। सो होप कि डैट आप सभी को थीम्स समझ आए होंगे। देखिए, लेट वी गो नाउ टू स्टोरी। देखिए, स्टोरी में मैंने सबसे पहले बैकग्राउंड, थोड़ा मैं रिपीट करूं तो मैंने सबसे पहले आपको बैकग्राउंड दिया। बैकग्राउंड के बाद दूसरा मैंने बोला कि डैट करेक्टर जो है, जनरल थीम्स क्या है, जनरल थीम्स इन द जनरल थीम्स आप लोगों को आवाज़ आ रही है?